अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो फिर वेलकम है हमारे आज को वीडियो में। अभी हम आपको दिखाएंगे कैमल। यहाँ थर के कैमल अभी बहुत सारे हैं। यहाँ पे देखो अभी पेड़ को खा रहे हैं और आगे आगे चलते अभी आपको और भी कुछ देखने को मिलेगा और प्लीज़ एंड तक जुड़े रहना। ये देखो यहाँ पे कैमल ही कैमल है बहुत से। अभी ये देखो